जो आपके पास मैंने आपको पहले भी वीडियो दिखा दिया। ये सिर्फ मसला पहले तो इसमें ये था कि ये पहले ऑन नहीं हो रहा था, तो ये फ्यूज़ उड़ा था। तो ये फ्यूज़ उड़ा था, फिर ये हुआ कि जब ये फ्यूज़ उड़ा था तो फिर मैंने जब सप्लाई दी है सीरीज़ में, ये शार्ट दिखाई दे रहा था। तो इसका इधर जो है ना एक ऊपर में अगर स्विच है, एक दूसरा स्विच है और फिर उसके साथ तीसरा स्विच है। और ये पहले जो स्विच है ये सारा ये डोर के साथ ये दो टर्मिनल लगती है, ये इसके साथ मूव करेगा तो ये स्विच प्रेस होगा। दूसरी बात ये है कि ये जो है ना ऊपर वाला स्विच जो है ये 2 टर्मिनल यानी सिर्फ NO पॉइंट इसमें लगा होता है। ज़्यादातर इलेक्ट्रिकल वाले बंदों को NO उस पॉइंट को कहते हैं जब डोर स्विच ऑन हो जाए तो ये दोनों से साथ टच हो जाता है, ये पॉइंट इस तरह से टच हो जाता है, तो इसको NO पॉइंट कहते हैं। और ये जो नीचे वाला है इसमें 3 वायर होते हैं, इसमें एक होते हैं NC उस वक्त ऑन होते हैं जब तक ये डोर ओपन होता है। जब ये डोर बंद हो जाते हैं तो उसका ये स्विच बंद हो जाते हैं। फिर इसके साथ ये तीसरा स्विच भी इस तरह से वो सिर्फ NO पॉइंट पे है। तो ये 3 स्विच हैं। ज़्यादातर मसला इसमें ये आता है कि लोग देते हैं कि यार घर में जो है ना वो ब्लास्ट कर दिया या शॉर्ट हो रहा था, तो ये स्विच जो है ना ये जो 3 पॉइंट वाला है ये ज़्यादातर मसला करते हैं। आप घर में ही ये इसको खोल दें और जब आपको पता लग गया कि ये स्विच मेरा ओवन जो है ना वो शॉर्ट दे रहे हैं, यानी जिस तरह से स्विच देता हूँ तो ब्रेकर ट्रिप करता है, तो आपने सबसे पहले ये जो है ना ये स्विच चेक करना है कि इसका काम करते है कि नहीं। इस तरह से अभी देख रहे हो मैं डोर बंद करता हूँ ना, ये देखो ये दोनों स्विच आपको नज़र आ रहे हैं, इधर स्विच ऑपरेट हो रहे हैं। तो इसका ये 2 स्क्रू है, इसने आपसे खोलना है, मैंने तो चेंज कर दिया। मैं आपको दिखाने वाला हूँ, फिर भी स्विच मेरे पास पड़ा है। लेकिन ये मैं सिर्फ आप लोगों को बता रहा हूँ कि इतने मसले नहीं होता, लोग वैसे ही डर जाते हैं कि इसमें बड़ा मसला होता है। अक्सर कारीगर क्या करते हैं वो जो है ना लोगों को धोखा देता है। ये स्विच है हमारे पास माइक्रोवेव का, ये 3 पॉइंट का स्विच में तकरीबन आपको बाज़ार में मिल जाएगा 50 रुपये का, 100 का मिल जाए तो आप घर में ही सही कर सकते हो। दूसरा ये जो है ना मेगाट्रॉन है, ये इसका ट्रांसफार्मर है, स्टेप अप ट्रांसफार्मर। ये आपको 220 इस साइड से 220 सप्लाई जाता है और इस साइड को ये 21,000 वोल्ट ये दे रहे हैं आपको। तो ये जो है ना ये बड़ा डेंजर ट्रांसफार्मर भी है, आपने इसको ठीक नहीं करना। और ये देखो इसका ये मेगाट्रॉन को 2 तारे गई है, आप देख सकते हो। इस 2 तारों के बाद जो है ना इसका इस मेगाट्रॉन से एक तार इधर कैपेसिटर को आई है और उस कैपेसिटर को दूसरी जो इधर से ट्रांसफार्मर से आई है वो जो है ना इस फ्यूज़ के ज़रिए कैपेसिटर को गई है। तो इसके कनेक्शन का ख्याल रखना है, ऐसा ना हो कि आप उल्टा कनेक्शन देते हो। अक्सर जो है ना ऐसा होता है कि ये जो है ना ये सेकेंडरी कॉइल ये जल जाता है, ये सेकेंडरी कॉइल जब जल जाता है तो लोग डिस्टर्ब हो जाते हैं। तो उसको आपने देखना है कि ये क्यों जल जाता है, ये ज़्यादातर इस कैपेसिटर की वजह से जलता है और ये डायोड की वजह से, ये 2 चीज़ों की और मेगाट्रॉन की वजह से हो सकता है। आपने इन 3 चीज़ों को फिर देखना है कि क्या क्या मसला आ सकता है। ये मैंने टिस्लिम बना दिया, अब मैंने घर में बना दिया, 200 रुपये का बनता है, आप घर में ही बना दो, आपको आसानी होगी। अगर कोई थोड़ा मोड़ा सा इलेक्ट्रिकल का समझ आता है तो किस तरह से ये फ्यूज़ चेक करना है। अक्सर ये फ्यूज़ उड़ जाता है, ये देखो अब ये मेरा फ्यूज़ उड़ गया है, ये मैंने आपको दिखाना था कि ये जो है ना ये फ्यूज़ ये मेरा क्यों उड़ गया। ये जो है अभी मैंने जब लगा दिया मेगाट्रॉन में मसला था ये उड़ गया। तो ये फ्यूज़ आपने घर में ही रिपेयर कर सकते हो। अब मैं थोड़ा सा छोटा वायर लेता हूँ और उसके साथ शॉर्ट करूँगा, आप ये देखोगे इंशाल्लाह, ये उम्मीद है कि आपका ओवन चल जाएगा। तो आप लोगों को मैं ये नहीं कह सकता कि आप मेरा यूट्यूब चैनल ऐसे ही सब्सक्राइब, आपको अगर वीडियो में समझ आ गई है, आपको बिल्कुल श्योर है कि इसमें मुझे यानी 100% समझ आ रही है, तो फिर सही है, आप सब्सक्राइब करें। जो भी करते हैं आपके दिल की मर्ज़ी है।
तो दोस्तों मेरे साथ कोई बंदा नहीं है, इसलिए मैं जो है ना वीडियो को थोड़ा सा बंद करता हूँ। उसमें आपको सिर्फ मैंने ये कवर खोल दिया, ये कवर तो पहले खोला था, लेकिन ये खोल करके इधर जो है ना मैंने सिर्फ ये फ्यूज़ चेक किया, ये फ्यूज़ उड़ा था। इस फ्यूज़ के जो वो है, ये मैंने इस इधर जो है ना एक वायर लगा दिया। या अपने 2-3 छोटे वायर जो है ना लगा सकते हैं, क्योंकि फ्यूज़ को इतना वो चाहिए। तो फिर ये जो मैंने लगा दिया, ये तकरीबन हो गए 15-20 एम्पेयर का ये हो गया। आपने बस यही सिर्फ लगाना है और फिर इसको दोबारा कवर करना है, क्योंकि ये देखो इस पे लिखा है इशारिया 75 एम्पेयर फ्यूज़ इस पे होना चाहिए। तो इतना वो बारीक भी ना हो, बस ये आपके लिए सही है। सही है कि क्योंकि फिर कोई मसला आ जाए आगे मेगाट्रॉन में तो ये बंद हो जाए। सही है, आपने ये करना है बस। और ये कवर लाजमी लगाना है, इसी वजह से आपको जो है ना सेफ है, क्योंकि इधर हाई वोल्टेज है और ये आपको नुकसान पहुंचा सकते हैं। स्विच सबसे पहले आपने निकालना है कि स्विच के नहीं लगाना, क्योंकि ये तो चीज़ दोस्तों मैंने आपको ये नुकसान मेगाट्रॉन का जो वीडियो है ये वो भी मैंने बनाया है, मेगाट्रॉन खोल लेकिन दिया वो क्योंकि मैंने ये हीटअप नहीं कर और रहा स्टेप था, में दे मैंने दूँगा तो क्योंकि फ्यूज़ ही लगा वीडियो दिया बहुत लंबी दूसरा हो रही थी। वायर। ये तो अब ये मैंने जो है इसका ना ऑन देखो, ऑन ये किया इसका और वोल्टेज ये जो बिल्कुल है लो ना हो हमारा गया है, हमने यही अंदर पानी मेगाट्रॉन रख ज़ाया हो दिया। रहा है इसमें। अब ये तो जो इसी 2 वजह मिनट से बाद के जो है हम ना इसका ये ये आपको मूव भी चेंज पानी करेंगे गर्म अभी। और देगा। अभी तो इधर भी इसमें जो देखेगा है तो ना शायद इधर कोई मसला तो बराए नहीं है। मेहरबानी आप ये तो ये वीडियो देखकर मेगाट्रॉन है इसमें हमारे आपको पास, सब ये कुछ भी इल्म आपको है, आप घर हमने में बैठ के दिया ओन है। सही कर सकते हो। तो आप प्लीज़ इसको जो है ना सही तरह देखो और फिर शेयर करो और लाइक करो। बड़ी मेहरबानी। अस्सलाम।